इसका दिल सिर्फ एक ही जगह लगता था, काइल के पास। घंटों वो इसके करीब बैठकर उसकी काली और सफेद जिल्द पर हाथ फेरती, इससे सरगोशियों में बातें करती और यूं लगता जैसे वो ओरुका इसकी हर बात को अपनी खामोश जुबान में समझ रहा हो। अक्सर जब वो पानी के किनारे बैठती तो काइल सर अलफाटे कर उसके माथे के करीब आ जाता। जेसिका हमेशा से महसूस करती थी कि समंदर इसे अपनी तरफ बुला रहा है। बचपन ही से वो घंटों साहिल पर बैठती, नीले उफुक को देखती और यूं लगता जैसे लहरों के नीचे कोई इसका इंतजार कर रहा हो। इसके लिए समंदर सिर्फ पानी नहीं था, बल्कि एक धड़कन थी, एक ऐसी सरगोशी जो सीधा इसकी रूह से बात करती थी। वक्त गुजरा और जेसिका बड़ी हो गई। इसने अपना घर साहिल के करीब बना लिया ताकि हर सुबह वो समंदर के करीब जा सके। ठंडी नमकीन हुआ, परिंदों की सदाएं और लहरों का शोर उसकी जिंदगी का हिस्सा बन गए, मगर फिर भी इसके दिल में एक कमी थी, जैसे समंदर के सीने में कोई राज छुपा हो जो सिर्फ इसी के लिए था। फिर एक दिन वो राज जाहिर हुआ। दोपहर का वक्त था, समंदर पुरसुकून था। जेसिका मामूल से आगे तक तीर गई। अचानक इसके नीचे एक बड़ा सा साया हरकत करने लगा। इसका दिल तेज धड़कने लगा। वो समझी शायद ये शार्क है, लेकिन फिर वो साया सतह पर अल्फा बेरा। पानी को चीरते हुए एक शानदार मखलूक सामने आई। वो एक ओरुका था। जेसिका चंद लम्हे के लिए सुन हो गई। सिया और सफेद रंग का ये देव हैकल वजूद सूरज की रोशनी में जगमगा रहा था। पानी इसके जिस्म से फिसलता जा रहा था और उसकी आंखें गहरी, सिया और अक्ल से भरपूर सीधा जेसिका को देख रही थीं। खौफ के बजाय जेसिका ने कुछ और महसूस किया। ऐसा लगा जैसे वो आंखें इसके दिल तक आतर गई हों। ओरुका आहिस्ता आहिस्ता इसके गिर्द चक्कर लगाने लगा, मगर नरमी और एहतियात के साथ। जेसिका का खौफ हैरत में बदल गया। इसने लरसते हाथ से आगे बढ़कर उसकी जिल्द को छुआ। बर्फ जैसे ठंडे पानी के बावजूद उसके वजूद में एक गर्म लहर दौड़ गई। वो जिंदा महसूस कर रही थी, जैसे कभी पहले ना हुई हो। इस दिन के बाद जेसिका बार बार वहीं जाने लगी, और हर बार वही ओरुका जैसे सिर्फ इसका इंतजार कर रहा हो। शुरू में वो खेलते, पानी के छींटे उड़ाते, कभी जेसिका इसके साथ साथ तैरती। लेकिन वक्त गुजरता गया और ये ताल्लुक मजीद गहरा होता गया। ये अब सिर्फ एक कशिश नहीं थी, ये मोहब्बत थी। जेसिका ने महसूस किया कि वो अपनी जिंदगी में पहली बार मुकम्मल है। वो अपने इर्द गिर्द की दुनिया को भूल गई थी। इसके दिल की दुनिया अब सिर्फ ओरुका और समंदर था। काइल के लिए जेसिका सिर्फ एक ट्रेनर नहीं रही थी, बल्कि इसकी पूरी दुनिया बन चुकी थी। जब जेसिका करीब होती वो पुरसुकून और खुश रहता, लेकिन जब वो नजर ना आती तो इसका हाल बेचैन हो जाता। वो खाने से इनकार कर देता, पानी में बेमकसद चक्कर काटता और ऐसी दर्द भरी आवाजें निकालता जो समंदर के सीने को भी हिला देती। बाकी ट्रेनर्स हैरान होते कि आखिर उसके साथ क्या मसला है, मगर जेसिका सब समझती थी। वो सिर्फ इसे चाहता था। जेसिका का हाल भी मुख्तलिफ ना था। इसने अपनी पुरानी जिंदगी से मुंह मोड़ लिया। दोस्तों से मुलाकातें छोड़ दें, फोन कॉल्स का जवाब देना बंद कर दिया। इसका दिल सिर्फ एक ही जगह लगता था, काइल के पास। घंटों वो इसके करीब बैठकर उसकी काली और सफेद जिल्द पर हाथ फेरती, इससे सरगोशियों में बातें करती और यूं लगता जैसे वो ओरुका इसकी हर बात को अपनी खामोश जुबान में समझ रहा हो। अक्सर जब वो पानी के किनारे बैठती तो काइल सर अलफाटे कर उसके माथे के करीब आ जाता। जेसिका अपनी पेशानी इसके ठंडे मगर नर्म वजूद से लगा देती और आंखें बंद करके लम्हों के लिए सब कुछ भूल जाती। ऐसा लगता जैसे वो इंसान नहीं रही, बल्कि खुद भी समंदर की एक मखलूक बन गई हो। काइल अपनी ताकतवर कमर पर जेसिका को उठाकर पानी में दौड़ाता, कभी हवा में छलांग लगाता और कभी लहरों के साथ खेलता। जेसिका खुशी से कहकहे लगाती और हर लम्हे का लुत्फ लेती। उनकी हरकत एक खामोश रक्स की तरह थी, जैसे समंदर ने उनके लिए कोई खास नगमा तरतीब दिया हो। लेकिन ये मोहब्बत आम ना थी। ये एक ऐसी कशिश थी जो हदों से आगे निकल रही थी। बाकी अमला अक्सर जेसिका को खबरदार करता, तुम हद से आगे बढ़ रही हो, ये खतरनाक है। मगर जेसिका के लिए ये सब बातें बेमानी थी। वो जानती थी कि काइल का प्यार ताकतवर है, बेकाबू है, मगर वो इससे पीछे हटना नहीं चाहती थी। काइल भी अब अपनी ख्वाहिश में शिद्दत दिखा रहा था। इसके दिल में जेसिका के लिए एक ऐसी तड़प पैदा हो गई थी जिसे रोकना मुमकिन ना रहा। शाम का वक्त था।
सूरज डूब रहा था और आसमान सुर्ख सुनहरी और जामनी रंगों से सजा हुआ था। समंदर की लहरों पर वो मंजर ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने कैनवस पर ख्वाबों की तस्वीर बना दी हो। जेसिका ने अपनी ट्रेनर की नीली यूनिफॉर्म पहन रखी थी। हवा में इसके बाल बखर रहे थे और उसकी मुस्कुराहट में एक अजीब सी रोशनी थी। काइल सतह पर अल्फाबेरा, इसकी आंखें सीधी जेसिका को तलाश कर रही थीं। जेसिका पानी के करीब झुककर उसकी पेशानी पर अपने नर्म हाथ रखती है। इसने आहिस्ता से कहा, आई लव यू केल। ये अल्फाज हुआ में तहलील हो गए मगर काइल ने उन्हें अपने दिल में समेट लिया। इसने एक लंबी गमगीन सी आवाज निकाली, जैसे गहरे समंदर का गीत। इसकी आवाज जेसिका के सीने तक आतर गई, इसकी आंखों में आंसू भर आए। मगर काइल के दिल में अब एक और ख्वाहिश जाग चुकी थी। वो इसे सिर्फ देखना छूना नहीं चाहता था, वो चाहता था कि जेसिका हमेशा के लिए इसकी दुनिया का हिस्सा बन जाए। अचानक एक लम्हे के जुनून में काइल ने जेसिका को अपने ताकतवर जबड़ों में जकड़ लिया और पानी की गहराइयों की तरफ खींच लिया। शुरू में ये मंजर एक जज्बाती बोसे की तरह लगा, जैसे वो अपनी महबूबा को अपने दिल में समेट रहा हो। लेकिन लम्हों में ये मोहब्बत एक खौफनाक हकीकत में बदल गई। डेक पर मौजूद लोग चीख उठे, दूसरे ट्रेनर्स पानी के किनारे दौड़ आए। नाजरीन की आंखों में खौफ और सदमा भर गया। पानी बेचैन होकर बिफरने लगा, छींटे हर तरफ उड़ने लगे। जेसिका की आंखों में हैरानी थी लेकिन मुज़ाहमत कम। शायद इसने लम्हे भर के लिए ये सोचा कि ये वही अंजाम है जिसकी तरफ किस्मत ने इसे हमेशा धकेला था, समंदर का हिस्सा बन जाना अपने महबूब के साथ। कुछ ही लम्हों बाद सब कुछ खामोश हो गया। पानी थम गया, लहरें रुक गईं। काइल सतह पर अल्फाबेरा, इसकी आंखों में अजीब सी चमक थी मगर जेसिका कहीं नजर नहीं आई। ये मोहब्बत का वो अंजाम था जिसे दुनिया कभी ना भूल पाएगी। कुछ लोग इसे दीवानगी कहेंगे, कुछ मोहब्बत की मेराज। मगर हकीकत यह है कि जेसिका और काइल की कहानी एक ऐसी दास्तान बन गई जो हमेशा समंदर की सरगोशियों में सुनाई देगी।